फ्रांस के इस आदमी ने 2 स्कॉर्पियो का जुगाड़ कर लिया, वो भी 250 रुपए के हेयर ड्रायर से। अभी हेयर ड्रायर पकड़े इस आदमी का वीडियो हर जगह वायरल हो रहा है, क्योंकि इसने कांड ही ऐसा किया है कि अच्छे अच्छे लोगों की हालत खराब हो गई। अब देखो, एक चीज होती है पॉली मार्केट, जहाँ पर लोग किसी भी चीज पर बेट मतलब सट्टा लगाते हैं। तो इस आदमी ने भी सट्टा लगाया कि आज का टेम्परेचर पेरिस में बढ़ेगा, मतलब 18 डिग्री से सीधा 21 डिग्री हो जाएगा। अब किसी ने भी ये एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि 21 डिग्री तक टेम्परेचर बढ़ सकता है पेरिस में। अब ये आदमी भी किसी से कम नहीं, तो इसने सबसे पहले लोकेशन निकाली कि टेम्परेचर बताने वाला हीट सेंसर लगा कहाँ है। फिर ये आदमी अपनी कार लेकर सीधा उसी जगह पहुंच जाता है जहाँ हीट सेंसर लगा था, और उस हीट सेंसर पर ही अपना हेयर ड्रायर चला देता है, जिससे टेम्परेचर इंक्रीज होकर 22 डिग्री तक चला गया। और कुछ ही सेकंड्स में इस आदमी ने 32 लाख रुपए कमा लिए।